कौन से बर्ड ले रहे हो? कितने बजी पट्टा अभी फिलहाल 600 का पट्टा है, 700 का बड़ा है। ठीक है। क्रीम बड़ा 5000 रुपए का, ग्रे बड़ा 3000 रुपए का, बड़ा ले रहे हैं 3800 रुपए तक। ठीक है। क्रीम का पट्टा 4000 रुपए, पल्व का पट्टा 3000 रुपए, ग्रे का पट्टा 2000 रुपए। नॉर्मल फिंचेस ले रहे हैं 700 रुपए, म्यूटेशन वाली एग्जीबिशन साइज की वो अलग पैसे है। ठीक है। उसके अलावा लुटिनो लब्बड़ ले रहे हैं 1500-1600 रुपए। ठीक है। डब ले रहे हैं 250 रुपए। ठीक है, डब 250 रुपए का। उसके अलावा कॉन्टेक्ट नंबर मेरा 0310212535 नाम है रोजमदा। जिस भाई के बर्ड्स या पेरेंट जो भी किसी किस्म के हो तो इंशाल्लाह रब्ता कर सकते हैं। थैंक यू।